नर्मदे हर भाइयों, आइए माँ नर्मदा पूजन भंडार में आप सभी का स्वागत है। देखिए, इस पौधे को पहचान लीजिए बड़ी गौर से। इसके बहुत ही औषधीय गुण हैं, फायदे हैं। छोटे बच्चों को जब खांसी बहुत ज़्यादा आती है और खांसी रुकती नहीं है, तो इस पौधे के ये पत्ते हैं, जो ये मुलायम से पत्ते, इस पत्तों को तोड़कर इसके रस निकाल कर और बच्चों को पिलाने से कुकर खांसी बोलते हैं जो, वो ठीक होती है। पहचान लीजिए इसे भाइयों। बड़े ही साफ कर कर रस निकालो इनका और बच्चों को 1 चम्मच पिलाओगे, तुरंत आराम मिलेगा। बहुत ही अच्छी वनस्पति है ये, देख लीजिए भाइयों। जय श्री राम।